Guys, I'm like so excited today. Let me put you first somewhere. Ow, okay. Today's video is really fun, guys. Can you see me? Okay. I have something right here which literally I'm dying to open this. First of all, कोई एंगल नहीं बन रहा है कि तुम्हें दिखे भी मैं खोल रही हूँ और मेरी एक्साइटमेंट भी कंट्रोल हो जाए, because you guys know I get way too excited और मैं jump करने लग जाती हूँ. So I'm just gonna be sitting somewhere. This is good, but I'm gonna have to open it like this. I can sit over there, but like बहुत दूर हो जाएगा नहीं. So before we move on, let me just tell you that this video is going to be super casual. So this is not going to be a review of whatever we are opening. You guys saw the title. I'm not telling you. So if you're new here and if you're looking for a review, this is not going to be that. So just a disclaimer. You can call this a vlog. Oh my god, Sabriya is texting me non-stop. Okay, उसको अभी नहीं बताया मैंने. Now let's get started. This is going to be random unboxing. Whoever follows me on Instagram already knows it because मैंने Insta पे पूछ के लिया है तुम लोगों से. But yeah. By the way guys, जो भी इसके अंदर है मैंने सब कुछ मैच करके पहना हुआ है. Matching nail paint, matching t-shirt, बाल तो है ही. Okay, let's start. Look at the fit today. Everything oversized. I'm gonna try to hold it like this so you can see it. Calm down, Aishwarya, calm down. वो याद है तुम लोगों को जब हमने iPhone अनबॉक्सिंग करी थी? हाय रब्बा, कितनी तो मैं एक्साइटेड थी उसमें. एडिटिंग के टाइम मुझे ही शर्म आ रही थी. I have to breathe. ये लेने के लिए मैंने इतने लोगों को तंग किया ना. I was like, अपना ओपिनियन बताओ. मुझे लगा कि it could be an overtime expense, but I guess 60% something said buy it and other 40% were like don't buy it, and I was like, come on, I have to listen to the majority. हाँ, मेरे पापा को मैं बताया, पापा को सरप्राइज मिलेगा. मम्मा को भी सुबह सरप्राइज मिला है when it came. Oh my god. Ta-da! I bought a Polaroid camera, guys. I was like, मैं जब भी निकलेगा तो इंट्रोड्यूस करेंगे कि मैं क्या ले रही हूँ. It's Fujifilm Instax Mini 9. This is what it looks like. It has this seal right over here. So this is the color I went with. This is lime green. As you can see, I'm matching with her because we're pretty much twins. जब तुम लोग colors देखोगे, they have a lot of color options. As soon as I saw it, I was like, shit, this is it. This is it, my soulmate. Bought it from Flipkart. Amazon पे भी है, Flipkart पे भी है. There's this whole box also, gift box. लेकिन मैं gift box नहीं लेना चाह रही थी. पता नहीं मेरे को ऐसे क्यों लगा कि gift box वाला क्या पता पुराना हो. क्योंकि उसके नीचे ज़्यादा अच्छे रिव्यूज़ नहीं लग रहे थे मुझे. अलग से मैंने चीज़ें भी मंगवाई हैं, which I'll show you after this. ठीक है, चलो देखते कैसा है. I just talk too much. I don't want to read anything, but do not accept if the seal is broken. I can see the color. It looks so gorgeous. Come on. My god, मुझे तोड़ना नहीं है. Okay. We have a bunch of बहुत सारी पढ़ने वाली चीजें which I don't want to read, but I'm gonna make my brother read it. What else do we have? मैं कैमरा एंड में निकालूंगी. I think this is for close-up pictures. I'm gonna take it out. मेरी तरफ निकला है. Hi. Oh my god, it is way too pretty. Look at that. So damn cute, guys. It's like matte finish. Even the feel is so pretty. Like, look at that. I'm matching. I can even see it. There's a mirror here. I'll show you the details. Don't worry. This was definitely 100% best choice of color. Let me take out what else is there. Oh, so cute. It also has this string. It's like matching green. It has 1-year warranty. It also has a sticker. So it also has battery. I'm in love. I think this is like the most precious thing I own. I'll try to take cute close-up pictures and I'll just add it on the screen for you in 1, 2, and 3. Now
नाउ देखो इसके साथ ना फिल्म नहीं मिलती है, तो मैंने अलग से फिल्म मंगवाई है. दिस इज एक्सपेंसिव. लेट मी टेल यू द प्राइसेस. द कैमरा आई गॉट फॉर 3999. फिल्म आई गॉट फॉर 975 rupees. एंड इट हैज 20 शॉट्स. बेसिकली 10-10 का 2 डेक है इसमें, 2 कार्टिलेज है इसमें. कार्टिलेज कहते हैं ना, मुझे नहीं पता. यू कैन ऑल्सो बाय 10 वाला विच इज फॉर 500 समथिंग. नाउ आई विल टेक अ पिक्चर एंड शो यू व्हाट द पिक्चर लुक्स लाइक राइट नाउ. येलो को मैच करना है. यूज करने के जैसे ये यहाँ हुई तो क्या बोलो, ऐसे करने का ना. ऐसे ओके ठीक है. इसको रख देती हूँ ताकि तेरा हाथ और ये दिखे सिर्फ, और मैं बैठी हुई दिखूँ. ऐसा कर देते हैं. बाद में तूने उल्टा कैमरा लगाया हुआ है. उल्टा मतलब उससे क्या होता है? ये ऊपर की तरफ है अभी कैमरा. ऐसे ऐसे की जगह ऐसे. एक तो बहुत डेलिकेट है ना. मैं चाहती हूँ कि पहला शॉट अच्छा ही आए ताकि मुझे दूसरा ना ही लेना पड़े. पहली तो ब्लैक ही निकली. नहीं आती वो, मैंने सारे वीडियो में देखा है. पहली ब्लैक निकलती है, वो कार्टिलेज का कवर होता है. Wow, so exciting! कितना एक्साइटिंग है ना. लेकिन ये अब रियल फोटो आएगी. रुक, क्या पोज कर रही हूँ मैं कैमरे में देख के. 100 तस्वीरें खींचते हैं तो ऐसा लग रहा है एक ही आनी है. ठीक है. मैंने आँख बंद कर दी. क्या मैंने आँख तो बंद नहीं की. ये ले ले कैमरे. यहाँ पे आ जाए, यहाँ पे आ जाए. जल्दी जल्दी से. OMG, कितना भारी दिख रहा है ना. हाय बड़ा क्यूट है, बड़ा क्यूट है. सो क्यूट. पर कुछ ज्यादा छोटा नहीं है, बट बहुत ही प्यारा है ना. चल तेरी मेरी एक खींचने बोलते हैं मम्मी को. है कि नहीं मस्त. देखो कितनी अच्छी फोटो आई है ना. एकदम आपके जमाने टाइप्स. बस कितने से. हाँ छोटी है. अब मेरी अड्डे की एक फोटो खींच दो इससे. जाओ, अभी खींचा नहीं है, कभी भी खींच सकता है. यार मेरा मन करेगा. रेडी. अभी 2 मिनट रुक जाओ. अरे यार मम्मी सुनो मेरी बात. हाँ बस खींच दो. 1 मिनट मत करो. हो गया. हो गया. ये बाहर भी आ गया. ऐसे आता है ना तुरंत. ओ अच्छी ली है मम्मी ने. तुम लो है ना. अच्छी लगती है. कितने कितनी अच्छी खींची है यार. तो मैंने तेरे एक बार मॉल में खींची थी. हाँ वो भी बड़ी अच्छी थी क्योंकि आप प्रोफेशनल. कितनी अच्छी खींची है आपने. ये थोड़ी बोल रही है कि मैंने अच्छी नहीं खींची. कॉन्फिडेंस है ना. हम दोनों कितने क्यूट लग रहे हैं. इधर आ. हाँ से वो ले सकती. इनके कलर देख कितने स्ट्रॉन्ग आए हैं. What was stopping me in buying this is going to be expensive over time. फोन पे तो हम इतनी सारी तस्वीरें ले लेते हैं, मतलब बस फोन उठाया, we just start taking selfies. अब इसमें क्या होगा, obviously अब इसमें जितनी तस्वीरें लोगे उतने पैसे खर्च होंगे. 10 का deck is for 500 something, है ना. That's like you're taking one picture for 40 to 50 rupees. मतलब ये सब logics मेरे भाई ने explain करे मुझे, and I was like he's more calmer and like सेंसिबल डिसीजंस लेता है वो. एंड आई एम मोर लाइक बस एक्साइटेड होके बस चाहिए टाइप्स. दैट्स व्हाई आई आस्क हिम फॉर एडवाइस. उसने फिर मुझे एक्सप्लेन किया तो मैं तुम लोगों को बता रही हूँ. इट्स नॉट जस्ट बाइंग अ कैमरा, इट्स लाइक अ कंटिन्यूअस कॉस्ट इफ यू वांट टू कीप यूजिंग इट. जो लेने से पहले सोचना चाहिए किसी को, तो मैं तुम्हें बता रही हूँ. मतलब ऐसे होता है ना कि मतलब ऐसे सामने फोटो देखना इज डिफरेंट, लाइक हाथ में लाइक टैंजिबल पिक्चर, और बस ऐसे फोन में देखना इज डिफरेंट. बिकॉज आई नो कि फोटोज हम खींचते हैं देन इट जस्ट गोज अवे. वी बाय अ न्यू फोन, हमारे पास सेव्ड होती है. तो बस तो मैंने एक एल्बम बुक भी मंगवाई है, बड़ी सी, बड़ी क्यूट सी. वो अभी तक नहीं आई है, वरना मैं तुम्हें वो भी दिखा देती. लेकिन मैं इस वीडियो के एंड में एडिट करके वो फोटो तुमको दिखा दूंगी. ये देखो यहाँ पे, ये मैं इसके ऊपर लगा दूंगी. एंड देन सुप्रिया वाज लाइक बस ले ले तू. तुझको चाहिए तू ले ले. आई वाज लाइक चल ठीक है मैं ले लेती हूँ. उसको भी बड़ा परेशान किया मैंने. अब मैं उसे वीडियो कॉल करके दिखाती हूँ. चलो
तुझे कुछ दिखाना है, दिखाओ। तुझे क्या लगता है क्या होगा? तो रिकॉर्ड हो रही है बाय द वे। पता नहीं, मतलब पता नहीं, अब तो कुछ भी कर सकते। कैसा है कलर? देख कलर कितना क्यूट है, कितना क्यूट है ना? तू आएगी तो हम फोटो लेंगे। मैंने ये भी ले ली, इसकी शीट भी ले ली। अभी अनबॉक्सिंग ही कर रही थी मैं, तो मैं सोचा तुरंत ही तुझे कॉल ही कर देती हूँ। तो मैंने फिर चालू करके नहीं देखा अभी, क्योंकि मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा। देवा के पास लेके जाऊंगी। तो इतनी सारी शीटें दी हैं, अब वो कौन पढ़ता बैठे, मुझे नहीं पढ़ना। फिर तुझे फोटो की फोटो खींच के भेजूंगी। बाय बाय। नाम के कॉल हनी। हनी कहाँ घूम रही है? क्या हुआ? बैठ, तुझे कुछ दिखाना है मैंने। सुंदर लग रही है। यार कहाँ लग रही है सुंदर? तुझे ही सुंदर लगती हूँ मैं बस। हाँ दिखा दिखा। पोलरॉइड कैमरा है। अरे बहुत ज्यादा शॉक हो गई थी, शॉक। तेरा रिएक्शन रिकॉर्ड कर रही थी मैं। ओह माय गॉड, ये बहुत ज्यादा क्यूट है। मेरी नजर नहीं हट रही, और 2 सेकंड के लिए ना मुझे ये लगा कि ये कोई मतलब कोई स्लिंग बैग टाइप का। तुझे लगा ये स्लिंग बैग है? तेरा रिएक्शन अलग ही लेवल का होता है। फोटो खींचते। बेबी तू वो इतनी क्यूट स्टफ्स लेती है, तो मुझे लगा कि ये शायद वही होगा। सच अ विंटेज वाइब। तुम लोगों ने मेरी कमेंट्रियाँ तो सुनी ली होंगी, और कलर्स भी मुझे बहुत अच्छे लगे इसके। दिस इज जस्ट मी एंड माई ब्रदर। दिस इज जस्ट ऑफ मी। माई मॉम took such a nice picture and she's like, you know, I always take good pictures. We took it in the balcony because अच्छी lighting थी। तो yeah, I'm like super happy with these. So cute. These are like super small. Very excited to keep using it. I hope you enjoyed this video. This was like a fun crazy video, I guess. मुझे पसीने आ गए हैं बिकॉज बाहर बालकनी में गर्मी थी। आई होप यू गाइज एंजॉयड दिस वीडियो। डोंट फॉरगेट टू फॉलो मी ऑन माई Instagram right here and make sure you subscribe to the channel. We shall see you guys next time. Until then, love, kisses and love. I'm gonna hold it because it's just so pretty.